हेलो गाइस, तो आप लोग देख रहे हैं कि ये मैं क्या कर रहा हूँ इस 25 किलो के डंबल के साथ में। तो मैं आपको बताने जाऊंगा कि क्या रीज़न था मेरा ये करने का। तो सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं इस डंबल के अंदर आपको एक गैप दिख रहा होगा, जो कि एक तरीके का क्रैक आ गया, जॉइंट छोड़ दिया इस डंबल ने। तो इस डंबल की मैंने कहा चलो भाई आज रिपेयरिंग कर ली जाए। तो संडे का दिन था, तो इसी के साथ में मैं कुछ केमिकल्स लेके आ गया। तो इस केमिकल्स को मैंने अच्छी तरीके से सबसे पहले मिक्स किया है। तो आप लोग देखेंगे कि मैं इस केमिकल के दो पोर्शन होते हैं, पार्ट ए पार्ट बी, दोनों को अच्छी तरीके से एक प्रॉपर रेशियो में मिक्स कर लेता हूँ। और आफ्टर मिक्सिंग मैं इसको इंजेक्शन में भर के इस केमिकल के जो गैप है उस गैप के अंदर अच्छी तरीके से इंजेक्ट कर देता हूँ। इंजेक्ट करने के बाद दोस्तों मैं इसको लगभग 12 से 13 घंटों के लिए छोड़ दूंगा, और 12-13 घंटों बाद ये जो गैप आ गया था ये जुड़ जाएगा और डंबल फिक्स हो जाएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना।